पाकिस्तान सपर लीग पीएसएल के छठे मैच में लाहौर कलंदर्स ने कराची किंग्स को एक तरफा मुकाबले के बाद पैंसठ रन से हरा दिया लाहौर कलंदर्स की जानिब से दिए गए 202 सौ के हदफ के ताकुब में कराची किंग्स की टीम 136 पर छत्तीस पर हो गई कराची के नेशनल बैंक क्रिकेट इरीना में खेले जाने वाले इस मैच में लाहौर कलंदर्स ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग करने का फैसला किया इब्तिदा में मोहतात और सलो स्टॉट के बाद कलंदर्स ने गैरबदल कर मुकर्र बीस ओवर्स में छह विकेटों पर दो सौ एक रनस बनाए फख्र जमान ने छिहत्तर जबकि डैरल मचल ने पिचहत्तर रनस की इनिंग्स खेली सैम बिलिंग्स ने उन्नीस सिकंदर रजा ने डस मोहम्मद नईम ने सात अब्दुल्ला शफीक ने छ और रुशद हुसैन ने दो रन बनाए हसन अली ने चार अहम विकटें लें अब्बास आफरीदी ने एक खिलाड़ी को आउट किया कराची किंग्स की बैटिंग को इब्तिदा में ही कलंदर्स के कप्तान शाहीन ने दबोच लिया पहले ही ओवर में कराची किंग्स के कप्तान डेविड वार्नर और गुजिश्ता मैच के हीरो जेम्स वंस को सिफ़र पर पवीलियन लुटा दिया दो अहम विकटें पहले ही ओवर में गिनवाने के बाद कराची किंग्स की टीम को दोबारा मैच में आने का मौका न मिल सका और पूरी टीम एक सौ पर रन्स आउट हो गई कराची किंग्स की जानिब से खुशदिल शाह ने सबसे ज्यादा उनतालीस रन्स बनाए जबकि हसन अली सत्ताईस रन्स के साथ दूसरे नुमाया बीटर रहे कलंदर के कप्तान शाहीन आफरीदी और रुशद हुसैन ने तीन तीन खिलाड़ियों को आउट किया जबकि सिकंदर रजा के हिस्से में एक हारिस रऊफ़ और आसिफ आफरीदी के सई में एक एक विकेट आई लाहौर कलंदरस के जारे मिजाज बल्लेबाज़ फ़खर जमान को मैच का बेहतरीन खिलाड़ी करार दिया गया लाहौर कलंदर्स की टीम की क़्यादत शाहीन शाह आफरीदी कर रहे थे जबकि दीगर खिलाड़ियों में फ़खर ज़मान मोहम्मद नईम अब्दुल्ला शफ़ीक डेरल मचल सैम बिलिंग्स सिकंदर रज़ा रिशाद हुसैन हारिस रऊफ आसिफ़ आफरीदी और जमान ख़ान शामिल थे कराची किंग्स के कप्तान मोहम्मद डेविड वार्नर थे इनके साथ प्लेइंग 11 में टिम सेफ़्रट जेम्स वंस शाहान मसूद इरफ़ान ख़ान न्याजी खुशदिल शाह अरफ़ात मिनहास अब्बास आफरीदी एडम मिलन हसन अली और फ़वाद अली शामिल थे